काला कौवा और मासूम चिड़िया। एक घना जंगल था जहां एक मासूम चिड़िया रोज मीठा गाना गाती थी। वहीं पास में एक काला कौवा रहता था जिसे उसकी मधुर आवाज से जलन होती थी। एक दिन कौवे ने चिड़िया को डराकर चुप कराने की कोशिश की। चिड़िया डर गई, लेकिन जंगल के अन्य पक्षियों ने उसका साथ दिया। सबने मिलकर कौवे को समझाया कि ईर्ष्या करना गलत है। कौवा शर्मिंदा हुआ और माफी मांग ली। अब वह भी चिड़िया की मीठी तान का आनंद लेने लगा। धीरे धीरे वे अच्छे दोस्त बन गए। सीख: ईर्ष्या से रिश्ते बिगड़ते हैं, प्रेम से सब सुधर जाता है।